सूखी खांसी परेशान कर रही है और गला चुभ रहा है। अक्सर थ्रोट ड्राई होने, ठंडी चीजें या धूल धुआं से ये और ट्रिगर हो जाती है। तीसरा आसान उपाय सबसे ज्यादा यूजफुल हो सकता है। एंड तक देखो। पहला, गुनगुना पानी धीरे धीरे पियो, दिन में 4 से 5 बार। दूसरा, 1 चम्मच शहद धीरे धीरे चाटो, रात में खासकर। तीसरा, भाप लो और फिर गले पर हल्का वार्म गार्गल करो। अगर सांस फूले, तेज बुखार हो या खांसी 7 दिन से ज्यादा रहे, डॉक्टर से बात करो। ऐसे इजी हेल्थ टिप्स के लिए फॉलो करें रेमेडीज इनसाइट।